क्यों नहीं है रिस्पेक्ट सर किसान को? जो खाना दे रहा है उसकी रिस्पेक्ट क्यों नहीं है? आप ट्रिब्यून की मैट्रिमोनियल का पेज उठाइएगा, जहाँ ग्रूम्स वांटेड ग्रूम्स लिखा होता है। तो ग्रूम्स कौन से चाहिए उनको? कोई इंजीनियर चाहिए, कोई डॉक्टर चाहिए, कोई बिजनेसमैन चाहिए। किसी ने ये नहीं लिखा होता कि किसान का बेटा चाहिए या किसान चाहिए। बहुत बड़ी बात है। Unless we don't bring that respect and regard and acceptability to the farming, I don't think we'll be able to be successful एज ए कंट्री as a country and as a society also.